टॉपिक लेके मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो है आपका सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट 10 mg। तो ये किस तरीके से काम करता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है और किस किस बीमारी में ये उपयोगी होता है, तो इसके विषय में आज आप लोगों के साथ मैं एक छोटा सा रिव्यू देने वाला हूँ सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg के ऊपर। ठीक है, तो मैं जो ब्रांड में मेरा हाथ में है वो है ट्रांसेट 10। ठीक है, तो ये जायडस का ही बनाया हुआ एक ब्रांड है सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड IP 10 mg। इसका MRP ज़्यादा नहीं होता है, 15 से 16 रुपये, इसका 16 रुपया MRP है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करने से पहले स्वागत करता हूँ आपको मेरा DRTV चैनल पे। तो दोस्तों, आज जो टॉपिक लेके मैं डिस्कस करने वाला हूँ सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट IP, ये टोटली आपका किस किस काम में आता है पहले मैं वो बता दूँ आपको। ये टैबलेट टोटली आपका काम करता है कि जिनका आपका चमड़ा का प्रॉब्लम है, चमड़ा का प्रॉब्लम यानी कि चमड़ा में जो स्किन का रैशेस वगैरह होता है, खुजली वगैरह होता है, उसमें यूज़ किया जाता है। 1 नंबर। 2 नंबर आपका रनिंग नोज जो होता है, जो नाक से आपका पानी गिरते रहता है सर्दी का टाइम में, इसमें यूज़ होता है। हच्ची आता है, ठीक है, तो उसमें भी आप ये यूज़ होता है। एलर्जी, जैसे स्किन एलर्जी होता है, चमड़ा में एलर्जी होता है, कुछ खाने के बाद में जो एलर्जी वगैरह हो जाता है, कुछ भी प्रोडक्ट आप खा रहे हो उसके बाद आपको एलर्जी हो गया, शायद वो अंडा हो या फिर मटन हो, कुछ भी, तो ये सिचुएशन में आप एक सेट्रिजिन की गोली सुबह और शाम को ले सकते हो। ठीक है, जो कि आपको बहुत ही बढ़िया रिलीफ मिलता है सेट्रिजिन से। तो दोस्तों, ये सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड मार्केट में किसी भी ब्रांड को आपको मिल जाता है। ट्रांसटेंट बोलिए, बहुत बड़ा बड़ा कंपनी मिल जाएगा। तो ब्रांड में आपको प्रेफर नहीं कर रहा हूँ, मैं प्रेफर कर रहा हूँ आपको सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड, जो इसका मॉलिक्यूल है, जो कंपोजिशन से ये दवाई बनती है उसके ऊपर। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये कब अब नहीं ले सकते हो। ठीक है, जब आपका हाइपर सेंसिटिविटी होगा। ठीक है, 1 नंबर। 2 नंबर, आपको बहुत ही मतलब किडनी का प्रॉब्लम है, बहुत बड़ा किडनी का प्रॉब्लम है, या फिर आपका लीवर का प्रॉब्लम है, तो आप इसे ना लो तो सबसे बेहतर होगा। अगर आपको इसको लेना ही है तो आप डॉक्टर के साथ एक बार कंसल्ट कीजिए, उसके बाद आप इसे ले सकते हो। ठीक है, तो ये एक नहीं लेने का टाइम, मतलब किस टाइम में आप नहीं ले सकते हो, ये मैंने आपको बता दिया। ठीक है, और ये लेने के बाद किसी किसी को नींद भी आ सकता है। तो अगर किसी को नींद आ रहा है तो मैं यही आपको प्रेफर करूँगी कि आप इसको लेने के बाद अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आ रहा है तो आप कोई बड़ा काम ना करें, जिस तरह के फैक्ट्री में काम वगैरह, उसके बाद गाड़ी चला रहे हो, आप ड्राइविंग कर रहे हो, तो इससे थोड़ा बच के रहे तो सबसे बढ़िया बेहतर है। और इसका जो साइड इफ़ेक्ट होता है, नेचुरली जो साइड इफ़ेक्ट दिखाया जाता है वो होता है कि नींद आना, सर दर्द, ठीक है, हाइपोटेंशन, उसके बाद किसी किसी को ब्लड प्रॉब्लम हो जाता है। ब्लड प्रॉब्लम यानी कि आपका ब्लड प्रेशर लो भी हो जाता है, किसी को चक्कर आना, ये सब नॉर्मल है। तो इस तरीके का अगर साइड इफ़ेक्ट हो रहा है आपको तो आप इसे अवॉइड कर सकते हो, आप इसे ना भी ले सकते हो। अगर इससे ज़्यादा, ये जो मैंने आपको साइड इफ़ेक्ट बताया ये टोटली लिखा हुआ रहता है, जो आप लोग बायोलॉजिकल जो सेट्रिजिन के ऊपर अगर आप गूगल में सर्च करोगे तो ये सब सिम्टम्स आपको दिखाई देगा। अगर इसके बाद भी कोई बड़ा कोई सिम्टम्स आपको हो रहा है तो आप एक बार डॉक्टर से सलाह परामर्श ज़रूर कीजिए। ठीक है, और ये दवाई को आपको फ्रीज नहीं करना है, इसका जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर में आपको रखना पड़ेगा। छोटा बच्चा या फिर घर का जो पेट, घर में पाला हुआ कुत्ता बिराल, इन लोग से दूर ही रखे तो सबसे बेहतर है। और एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप सुबह शाम इसको ले रहे हो, ठीक है, आफ्टर फूड या बिफोर फूड में, ठीक है, ज़्यादातर इसको आफ्टर फूड ही लिया जाता है, कोई इसको बिफोर फूड भी लेते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप सुबह शाम इसको ले रहे हो, अगर आप सुबह एक गोली लेने के बदले अगर आप भूल गए कि आपको जो टाइम में लेना था वो आप भूल गए, अगर आपका दूसरा टाइम भी नज़दीक आ गया तो एक ही बार में 2 टैबलेट आप लोग मत लीजिए, पहला वाला को अवॉइड कीजिए, सेकेंड टैबलेट जो आपको लेने का टाइम है उस टाइम में ये ले लीजिए। और इसके लिए सबसे बढ़िया होगा कि आप अलार्म यूज़ कीजिए, या फिर घर के मेंबर जो है उन लोग को बोल के रखिए कि मुझे ये टाइम में ये गोली लेना है, तो प्लीज़ मुझे इन्फॉर्म कर दें, तो आपके लिए सबसे बेहतर होगा। ठीक है दोस्तों, तो इसको थोड़ा ध्यान में रखिए कि अगर आपने एक गोली ना ली सुबह तो रात को जाके 2 गोली एक साथ में मत ले लीजिए, ताकि इसमें ओवरडोज हो सकता है। जिस काम के लिए आप ले रहे हो वो बिगड़ भी सकता है वो काम, तो इसे
एक गोली अगर आप सुबह नहीं लिए तो रात में जो लेने वाला है उसी को लीजिए, सुबह वाला मत लीजिए, डबल डोज मत लीजिए। अगर ये पड़ा हुआ है तो किसी को प्रेस्क्राइब मत कीजिए, किसी को प्रेफर मत कीजिए कि आप ये ले, मेरा तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा बोल के आप मत बोलिए। उनके लिए डॉक्टर है, डॉक्टर बात करेगा, ठीक है। क्योंकि ये चीज़ कुछ चीज़ होता है कि कोई कोई दवाई आपको सूट करे और उनको ना भी सूट कर सकता है, ठीक है। तो ये एक चीज़ ध्यान में रखिएगा। अगर आपका घर में कोई एक्सपायर डेट का दवाई है तो उसे खुद उसको आप डिस्ट्रॉय मत कीजिए, ठीक है। उसके लिए हो सके तो सबसे बढ़िया उपाय है आप हॉस्पिटल में उसको जाके रेफ़र कर दीजिए, दे दीजिए कि ये एक्सपायर हो गया, अब इन लोग को फेंक दीजिएगा, आप लोग क्या कीजिएगा कर दीजिए, हॉस्पिटल ले लीजिए, ठीक है दोस्तों। तो आज का टॉपिक आप लोग को अच्छा लगे, कोशिश करूँगा नेक्स्ट टॉपिक भी आप लोगों को अच्छा लगे। तब तक के लिए धन्यवाद एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग DR TV। आशा करता हूँ नेक्स्ट टॉपिक में आप लोगों के साथ दोबारा मुलाकात हो। तब तक के लिए हैव ए नाइस डे दोस्तों।